सुजुकी की हो, टोयोटा की हो या होंडा की हो, ब्रेक के साथ अगर आवाज़ आ रही है गिच गिच की, तो आपने क्या करना है, आपने गाड़ी स्टार्ट करनी है टायर खोल के, व्हील नट आगे लगा देने इसको ताकि तवा हिले ना। और देखो ये इसके अंदर प्ले आ रही है, ये पूरी डिस्क हिलती है, तो इसकी वजह से आपके ब्रेक के साथ आवाज़ आती है काफ़ी बुरी। तो इस तरीके से आपने इस साइड भी चेक करनी है और उस साइड भी चेक करनी है ताकि आपको जो मसला है वो हल हो। तवे टेढ़े तवे टूल लगाएं या चेंज करें, या जरी ख़राब है जरी चेंज करें ताकि मसला हल हो। ये काफ़ी इशू आ रहा है आजकल तमाम गाड़ियों में आ रहा है।